Let's see, compare the three functions or three programs with respect to local variables. In C language, memory space will be allocated for only used variables. There is no memory space will be allocated for unused variables. Suppose that in that case, first one, here we are declaring three variables. All variables are used for storing some values. Like x is used to storing 10, y is used for storing 20, z is used for storing 30. Again, we are accessing or using x and z. The throughout program कहीं भी variable at least one time access हो रहा है, one time use रहा है, consider करो यार used variable, otherwise unused variables. In that case, again we are declaring three variables, variable x, y, z. Declarations के respect में बात करें, total declarations कितने variables के लिए provide हुए हैं? There are three variables x, y, z. But memory space will be allocated only for used variables. Suppose that in that case, we are using only x for storing 10. We are using z only for storing 30. Again, we are using x for displaying address purpose. And same as we are using z. But we are not using variable y throughout this program. Therefore, memory space will be allocated only for x and y, x and z. Same in that case, here we are using variable y end of the program, like storing some value, something zero like that. Means variable use किस place पर गया, top में, middle में या bottom part में, doesn't matter कि throughout programs कहीं भी variable access हो रहा है, use हो रहा है, then particular variables की space allocate हो according to their declaration order. Let's see one by one, first program. Whenever this program got executed, इस केस में सभी प्रोग्राम्स के आउटपुट शो करना विद रिस्पेक्ट टू सपोज दैट एड्रेस ऑफ एक्स इज 100 एज्यूम एड्रेस ऑफ एक्स इज 100 देन व्हाट इज द आउटपुट ऑफ गिवन प्रोग्राम्स इन दैट केस फर्स्ट वन जैसे इस प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन स्टार्ट करेंगे एज वी नो एवरी प्रोग्राम्स ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन विल एलोकेट्स मेमोरी स्पेस फॉर देयर लोकल वेरिएबल्स इनसाइड स्टैक मेमोरी वी आर डिक्लेयरिंग राइटिंग अ सम स्टैक मेमोरी और स्टैक डायग्राम देन सम मेमोरी प्लेस सपोज दैट अगर इस ब्लॉक का एड्रेस 98 है इस केस में कंसीडर करो साइज ऑफ ईच ब्लॉक इज 2 बाइट्स विद रिस्पेक्ट टू 16 बिट कंपाइलर्स देन व्हाट इज द एड्रेस ऑफ नेक्स्ट ब्लॉक इज 100 एड्रेस ऑफ प्रीवियस ब्लॉक इज 96 लाइक दैट फर्स्ट वन जैसे इस प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा वन बाय वन वी आर ट्रेसिंग दिस प्रोग्राम बाय यूजिंग F7 लाइन बाय लाइन फर्स्ट वन सबसे पहले कंट्रोल कहां सेंड हुआ इनसाइड ब्लॉक As we are exploring in previous session, all local variables are created whenever execution control comes inside block. जैसे execution control block के अंदर enter होगा, means अभी currently ये point किसको रहा? First statement. इस particular statement के respect में memory किसके लिए allocated हो? Only for x or all variables? For all variables. Because all local variables are created at once inside stack according to declaration order. First of all, we are declaring variable x, next one we are declaring variable y, next one we are declaring variable z. Then initial value of local variable is garbage. All local variables are initialized by garbage value. Then after that, jaise is program ka execution complete hua, iske according first step kya hua? Now x is initialized by 10. Now value of x becomes 10. After executing this statement, control will be sent to the next instruction, next statement. Again, same second statement ke according, y mein kaisa ho raha, y is initialized by 20. Then this statement will be completed. Next control ka send hoga on the next statement, which is now according to that statement, z is initialized by 30. Then after completing third statement, next one printf. According to printf, it will print message as address of x. As we are assuming address of x is 100, according to stack diagram. अगर x का address 100 है, then remaining variable का address क्या है? Next case में display क्या कर रहा है? Only address of z.
एड्रेस ऑफ जेड इज 96, देन इसके इसमें अगर एड्रेसेस की बात करें, एड्रेस चेंजमेंट है, देन व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन एड्रेस ऑफ एक्स एंड एड्रेस ऑफ जेड, डिफरेंस इज 4 bytes. अगर वाई के लिए स्पेस एलोकेट हुआ, देन एक्स और जेड के एड्रेसेस में कितने का डिफरेंस रिप्रेजेंट हुआ है, एग्जैक्टली 4 bytes. नेक्स्ट में सिमिलरली सेकंड केस, हियर वी आर यूजिंग ओनली वेरिएबल एक्स एंड वेरिएबल जेड, वी आर नॉट यूजिंग वेरिएबल वाई. अगेन सेम केस, एड्रेस समथिंग 100, 98, 96 इनसाइड स्टैक एरिया. देन अगेन जैसे ही एग्जीक्यूशन कंट्रोल वन बाई वन इन स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करेगा, सबसे पहले कंट्रोल कहाँ सेंड होगा, ऑन द फर्स्ट स्टेटमेंट. व्हेनेवर एग्जीक्यूशन कंट्रोल कम्स इनसाइड ब्लॉक, ऑल लोकल वेरिएबल्स आर क्रिएटेड इनसाइड स्टैक. इस केस में कितने लोकल वेरिएबल्स क्रिएट होंगे, ओनली एक्स एंड जेड. सबसे पहले एलोकेशन किसके लिए हो रहा है, फॉर वेरिएबल एक्स, नेक्स्ट वन फॉर वेरिएबल जेड. वाई, हियर वाई इज नॉट क्रिएटेड इनसाइड स्टैक बिकॉज वाई इज नेवर यूज्ड थ्रू आउट दिस प्रोग्राम. इस केस में यूज्ड वेरिएबल्स कितने, ओनली एक्स और जेड. नेक्स्ट वन, इसके जस्ट बाद कंट्रोल कहाँ सेंड हुआ, डायरेक्टली टू द थर्ड स्टेटमेंट. अकॉर्डिंग टू फर्स्ट स्टेटमेंट, एक्स इज इनिशलाइज्ड बाय 10, इनिशियल वैल्यू इज गार्बेज, आफ्टर दैट एक्स इज इनिशलाइज्ड बाय 10, नाउ गार्बेज वैल्यू इज रिप्लेस्ड बाय 10. नेक्स्ट वन, अकॉर्डिंग टू थर्ड स्टेटमेंट, जेड इज इनिशलाइज्ड बाय 30, हर वैल्यू डजंट मैटर. नेक्स्ट वन, नेक्स्ट केस में चांस किसको प्रोवाइड हो रहा है, प्रिंट एफ स्टेटमेंट. प्रिंट एफ स्टेटमेंट के आउटपुट थ्रू आउटपुट मैसेज क्या प्रिंट होगा, एड्रेस ऑफ एक्स. हियर एड्रेस ऑफ एक्स इज 100. नेक्स्ट वन, वी आर डिस्प्लेइंग मेमोरी एड्रेस ऑफ जेड, एड्रेस ऑफ जेड इज 98. इन प्रीवियस केस, प्रीवियस केस में जब वाई के लिए मेमोरी एलोकेशन परफॉर्म हुआ है, देन डिफरेंस कितने का क्रिएट हुआ था, 4 bytes का. इस केस में दोनों ही वेरिएबल्स के एड्रेसेस में डिफरेंस कितने का हुआ, एग्जैक्टली 2 bytes. बिकॉज हर मेमोरी स्पेस विल नॉट बी एलोकेटेड फॉर वेरिएबल वाई, देयर फोर डिफरेंस इज एग्जैक्टली 2 bytes. नेक्स्ट वन, अगेन एग्जाम्पल 3, वी आर क्रिएटिंग स्टैक डायग्राम लाइक दैट, एड्रेस समथिंग 100, 98, 96. इन दैट केस अगेन जैसे ही एग्जीक्यूशन कंट्रोल इस ब्लॉक के अंदर एंटर हो, इस केस में देखा जाए तो टोटल डिक्लेरेशन कितने प्रोवाइड हुए, 3 declaration. प्लस इस केस में वाई के रिस्पेक्ट में बात करें, वाई थ्रू आउट प्रोग्राम कहीं ना कहीं एक्सेस हुआ इन लास्ट स्टेटमेंट. इस किस प्लेस पर एक्सेस हुआ है, किस प्लेस पर यूज हुआ है, डजेंट मैटर. अगर कहीं भी थ्रू आउट प्रोग्राम वेरिएबल यूज कर रहा है, एक्सेस कर रहा है, देन 100% इस पर्टिकुलर वेरिएबल्स के रिस्पेक्ट में मेमोरी एलोकेशन परफॉर्म बेस्ड ऑन डिक्लेरेशन ऑर्डर. जैसे ही एग्जीक्यूशन कंट्रोल इस ब्लॉक में एंटर होगा, देन मेमोरी किसके लिए एलोकेट हो, ऑल लोकल वेरिएबल्स और ऑल यूज्ड लोकल वेरिएबल्स बेस्ड ऑन देयर डिक्लेरेशन. सबसे पहले डिक्लेरेशन किसके लिए प्रोवाइड हुआ है, एक्स के लिए, इसलिए सबसे पहले एलोकेशन भी किसके लिए हो, एक्स के लिए. नेक्स्ट टाइम डिक्लेरेशन प्रोवाइड हुआ टू द वेरिएबल वाई, नेक्स्ट टाइम डिक्लेरेशन टू द वेरिएबल जेड. What is the initial value of all variables? Initial value is garbage. Next one, इसके जस्ट बाद कंट्रोल मीन से इसके इसमें कुछ एग्जीक्यूट करने के लिए एनिमीज कोई भी असाइनमेंट नहीं, इसलिए कंट्रोल डायरेक्टली का सेंड ऑन द थर्ड स्टेटमेंट. नाउ जेड इज इन अकॉर्डिंग टू फर्स्ट स्टेटमेंट, एक्स इज इनिशलाइज्ड बाई 10, अकॉर्डिंग टू थर्ड स्टेटमेंट जेड इज इनिशलाइज्ड बाई 30. नेक्स्ट वन प्रिंट एफ, अकॉर्डिंग टू प्रिंट एफ व्हाट इज द डिस्प्लेड आउटपुट ऑफ मैसेज, हियर वी आर डिस्प्लेइंग एड्रेस ऑफ एक्स विच इज 100 अकॉर्डिंग टू डायग्राम्स. नेक्स्ट, अकॉर्डिंग टू नेक्स्ट प्रिंट एफ, इसके इसमें चेक करो वाई के लिए भी अगर रियल में स्पेस एलोकेट हुआ है तो दोनों के एड्रेसेस में डिफरेंस कितने का आना चाहिए, एक्स का एड्रेस 100 और जेड का एड्रेस क्या है 96, लेकिन इसके इसमें डिफरेंस कितने का है 4 bytes. दिस द डिफरेंट केसेस ऑफ लोकल वेरिएबल्स विद रिस्पेक्ट टू स्टैक डायग्राम. इस फाइनली इसका कंक्लूजन क्या है, सी प्रोग्राम्स के अंदर मेमोरी एलोकेशन ओनली यूज्ड वेरिएबल्स के लिए परफॉर्म होगा, नॉट फॉर अनयूज्ड वेरिएबल्स. अगर एटलीस्ट वन टाइम थ्रू आउट प्रोग्राम कोई भी वेरिएबल एक्सेस कर दो, देन कंसीडर करें एज अ यूज्ड वेरिएबल्स.